हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम हरे मूंग की बर्फ़ी बनाकर तैयार करेंगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती हैं और सर्दियों की खास रेसिपी है, ज़रूर से ट्राई करना। सबसे पहले हम यहाँ पर मूंग लेंगे। मैंने 300 ग्राम मूंग लिए हैं। इनको अच्छे से साफ़ कर लेना है। गीले कपड़े से साफ़ कर लीजिए या तो आप इनको धोकर भी धूप में सुखा दीजिए। जब ये सूख जाएं तब इनको यूज़ कर लीजिए। इनको हम एक कढ़ाई में डाल देंगे और अब हम इनको यहाँ पर भून लेंगे। हमें इनको मीडियम फ्लेम पर तब तक भूनना है जब तक कि इसमें से बढ़िया सी खुशबू आने लगे, इसका कलर चेंज हो जाए, हल्के से क्रिस्प हो जाएं। और ये देखिए मूंग हमारे अच्छे से भुन गए हैं। इनका कलर कितना प्यारा आया है, गोल्डन कलर हो गया है। इनको हम अलग प्लेट में निकाल लेंगे और हम इनको यहाँ पर ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब तक मूंग ठंडे होते हैं तब तक हम तिल को भी हल्का सा भून लेंगे। ये मैंने 150 ग्राम तिल लिए हैं। इनको भी हल्का सा भून लेंगे जब तक ये अच्छे से फूल जाएं। इतना ही हमें भूनना है और गैस की फ्लेम को मीडियम रखिए, हाई फ्लेम पर नहीं भूनना है। और ये देखिए तिल भी अच्छे से भुन गए हैं। अब हम इनको भी अलग प्लेट में निकाल देंगे। बहुत ही बढ़िया खुशबू आती है तिल भुनने की। तो चलिए तिल भी ठंडे होने के लिए रख देंगे। ये मैंने मूंगफली ली हैं, 100 ग्राम मूंगफली हैं। इनको भी हल्का सा भून लेंगे ताकि इनका जो ऊपर का छिलका है वो निकल जाए। और देखिए मूंगफली भी अच्छे से भुन गई हैं। इनको भी निकाल देंगे अलग प्लेट में। और ये 50 ग्राम सूखा नारियल लिया है। नारियल को ग्रेट करके लिया है। आप यहाँ पर डेसिकेटेड नारियल भी ले सकते हो। और नारियल को भी हल्का सा भून लेंगे। और ये देखिए गैस की फ्लेम को मीडियम रखना है, हाई फ्लेम पर कोई भी चीज़ नहीं भूननी हमें। और देखिए नारियल भी हमारा यहाँ पर भुन गया है। इसका बस हल्का सा कलर चेंज हो जाए, बढ़िया सी खुशबू आने लगे, इतना ही भूनना है। नारियल को भी अलग प्लेट में निकाल लीजिए। और अब मैंने यहाँ पर ये थोड़े से 20 ग्राम के आसपास खरबूजे के बीज लिए हैं। इनको भी हल्का सा भून लेंगे। ये हल्के से चटकने लगें, बस इतना ही हमें इनको भूनना है। इनको भी निकाल देंगे अलग प्लेट में। तो चलिए हमारी सारी चीज़ें भुनकर तैयार हो गई हैं। अब हम यहाँ पर गोंद भूनेंगे। मैंने यहाँ पर ये 250 ग्राम घी लिया है, देसी घी लिया है। और इसमें से थोड़ा सा घी कढ़ाई में डाल देंगे क्योंकि हम यहाँ पर गोंद को भूनेंगे पहले। और घी जब अच्छे से गर्म हो जाए तो गैस की फ्लेम को मीडियम कर दीजिए। गोंद थोड़ा सा डालकर देख लीजिए, फूल कर ऊपर आ रहा है, घी से अच्छे से गर्म हो गया है। और ये मैंने 100 ग्राम गोंद लिया है। इसमें से आधा पहले भून लेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम करके गोंद को भूनिए, अच्छे से अंदर तक सीख जाएगा। हाई फ्लेम पर भूनेंगे तो एकदम गोंद ऊपर आ जाएगा, फिर अंदर से कच्चा रह जाएगा, खाने में दांतों में चिपकेगा, फिर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। और ये देखिए इसका कलर भी कितना हल्का हल्का पिंक कलर आया है, बहुत ही बढ़िया हो गया है। इसको भी अलग प्लेट में निकाल लीजिए। बाकी का बचा हुआ गोंद भी इसी तरह से भून लेंगे। और ये देखिए कितने अच्छे से भून रहा है। इसको भी एक अलग प्लेट में निकाल लेंगे, मतलब जिसमें हमने पहले गोंद निकाला था उसी में निकाल लीजिए। बहुत ही बढ़िया गोंद सीख कर तैयार हुआ है। ये देखिए बहुत ही ज़्यादा क्रिस्प हो गया है। देखिए मैं आपको तोड़कर दिखाती हूँ। ये देखिए तो चलिए हमारी सारी चीज़ें भुन गई हैं। अब हम सबसे पहले मूंग को पीस लेंगे। मूंग ठंडा हो गया है, इसको पीस लेंगे। इसका हमें यहाँ पर फाइन आटा बनाकर तैयार करना है। और ये देखिए कितना बढ़िया आटा बनकर तैयार हो गया है। लेकिन फिर भी हम इसको एक बार छान लेंगे ताकि इसमें जितना भी
मोटा जो मूंग रह गया है वो निकल जाए। और ये देखिए हल्के हल्के दाने से रह गए थे, निकल गए हैं और बहुत ही बढ़िया आटा बनकर तैयार हो गया है। तो चलिए मूंग हमारे पीस गए हैं, अब हम तिल को भी पीस लेंगे। तिल का भी हमें यहाँ पर पाउडर नहीं बनाना है, बिल्कुल हल्का सा पीसना है और तिल को भी निकाल लेंगे। अब हम मूंगफली को पीस लेंगे, इसके साथ में नारियल को भी पीस लेंगे, क्योंकि हमें इनको दरदरा सा ही पीसना है, ज़्यादा बारीक नहीं करना है। और ये देखिए नारियल और मूंगफली भी पीस गए हैं, इसको भी हम यहाँ पर तिल के साथ ही डाल देंगे। ये देखिए हमारी चीज़ें पीस गई हैं, गोंद भी अच्छे से ठंडा हो गया है। अब हम गोंद को पीस लेंगे। गोंद को पीसते टाइम ध्यान रखना है, मिक्सी को एक साथ नहीं चलाना है, एक बार चलाना है, बंद करना है, फिर से चलाना है, बंद करना है, मतलब प्लस मोड पर करते हुए हमें गोंद को पीसना है। और ये देखिए गोंद भी पीस गया है, इसमें घी ज़्यादा होता है। तो चलिए हमारी सारी चीज़ें पीसकर तैयार हो गई हैं। अब हम चलते हैं बर्फ़ी बनाने के प्रोसेस में। तो देखिए मैंने यहाँ पर एक कुकर पैन लिया है, भारी तली का कोई भी बर्तन ले लीजिए, कढ़ाई ले लीजिए, नॉन स्टिक कढ़ाई ले लीजिए। इसमें मैंने 2 बड़े चम्मच घी डाला है और अब हम इसमें ये आटा भून लेंगे, मूंग का आटा। मूंग वैसे भी भुना हुआ है, लेकिन जब हम इसको देसी घी में भूनेंगे बहुत ही बढ़िया खुशबू आएगी और बहुत ही सॉफ्ट बर्फ़ी बनकर हमारी तैयार होंगी। सर्दियों में ये बर्फ़ी ज़रूर से बनाइए, बहुत ही हेल्दी होती हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी बनती हैं। सारी चीज़ें यहाँ पर हमने गरम तासीर के लिए हैं, तो थोड़ा थोड़ा करके सर्दियों में खाइए, बहुत ही अच्छी लगती हैं। घी मुझे यहाँ पर थोड़ा सा कम लग रहा था, इसलिए मैंने 1 चम्मच घी और डाल दिया है। और ये देखिए अब ये अच्छे से भून जाएगा। गैस की फ्लेम को मीडियम रखना है। और ये देखिए बहुत ही बढ़िया खुशबू आती है मूंग भुनने की। ये भुन गया है, इसको निकाल देंगे अलग प्लेट में। अब हम इसी पैन में गुड़ को पिघलाएंगे। मैंने यहाँ पर ये 350 ग्राम गुड़ लिया है और इसमें डाल देंगे 1/4 कप पानी। बिल्कुल थोड़ा सा पानी डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है, गुड़ अच्छे से मेल्ट हो जाए। और ये देखिए हमें यहाँ पर गुड़ को अच्छे से पिघला लेना है, इसकी चाशनी वगैरह नहीं बनानी है। और ये देखिए गुड़ अच्छे से पिघल गया है, बहुत ही बढ़िया तरीके से उबाल आ गया है। अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। ये मैंने 1 छोटा चम्मच सौंठ पाउडर लिया है, बहुत ही बढ़िया होता है, सर्दियों में ज़रूर से खाइए। सर्दी खांसी जुकाम सब में आराम देगा, ये ज़रूर से डालना। और ये आधा छोटा चम्मच इलायची पाउडर, ये हमारी बर्फ़ी में बहुत ही अच्छी खुशबू लाएगा। और ये मैंने यहाँ पर डाल दिए हैं मसाले, इनको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और ये देखिए गुड़ का कलर भी कितना अच्छा हो गया है। गुड़ आप यहाँ पर एकदम साफ़ लेना है। और अब हम इसमें डाल देंगे कि मूंग का आटा जो हमने भून कर रखा हुआ है, इसको पहले अच्छे से मिक्स कर देंगे गुड़ के साथ। और ये देखिए ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसमें ये सारा पाउडर डाल देंगे जो हमने पीस कर रखा है, नारियल, मूंगफली, तिल और ये गोंद, ये भी इसमें डाल देंगे। और अब हमें इसको यहाँ पर अच्छे से मिला लेना है। गैस की फ्लेम को एकदम लो पर रखना है। और ये देखिए हमें इसको यहाँ पर तब तक मिलाना है जब तक कि ये बर्फ़ी जमने की कंसिस्टेंसी में ना आ जाए। और ये देखिए अब आपको पता कैसे लगेगा कि ये जमने के लिए रेडी है।
अब हम इसमें ये बीज डाल देंगे। थोड़े से बीज मैंने रख लिए हैं और ये देखिए बहुत ही बढ़िया हो गया है, पैन को भी अलग छोड़ने लगा है। फिर भी हम इसको यहाँ पर एक बार चेक कर लेंगे। ये देखिए थोड़ा सा मिक्सर हाथ में लीजिए और इसकी एक छोटी सी गोली सी बनाकर देख लीजिए, हाथों में बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा ये। और मैंने यहाँ पर एक थाली ली है, इसमें हल्का सा घी लगा दिया है और अब हम इसमें ये सारा मिक्सर जो है वो डाल देंगे और इसको एक चम्मच की हेल्प से थाली के अंदर सेट कर देंगे। बहुत ही अच्छे से सेट हो जाता है। ये देखिए आपके पास कोई बर्फ़ी जमाने वाली ट्रे है तो वो ले लीजिए, बाकी थाली सबके घर में होती है इसलिए मैंने यहाँ पर थाली ले ली है। और ये खरबूजे के बीज जो हैं वो डाल दिए हैं। थोड़ा सा नारियल रख लिया था मैंने, वो भी डाल दिया है, बहुत ही बढ़िया लगता है। डाल करके अच्छे से सेट कर लेंगे और हम इसको यहाँ पर सिर्फ आधे घंटे के लिए रख देंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। बाद में हम इसको कट करेंगे और ये देखिए आधे घंटे में ही ये अच्छे से सेट हो गई हैं। अब हम इनको काट लेंगे, एकदम आसानी से कट हो जाती हैं, कोई दिक्कत नहीं होती। ये देखिए शेप आप अपने हिसाब से ले सकते हो। आप ये बर्फ़ी ज़रूर से ट्राई करना, सर्दियों में बहुत ही टेस्टी बनती हैं। और तिल, मूंगफली, गोंद, मूंग सारी चीज़ें हमें सर्दियों में ज़रूर से खानी चाहिए। इनमें भरपूर मात्रा में आयरन, कैल्शियम, मैग्नीशियम, फाइबर बहुत सारा होता है। बच्चों को दीजिए, एक बर्फ़ी रोज़ दूध के साथ दे दीजिए, बहुत ही अच्छी होती हैं, हेल्दी भी हैं, ज़रूर से ट्राई करना। और ये देखिए बहुत ही आसानी से टूट रही हैं। तो चलिए वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ऑल पर क्लिक कर लेना। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।